वीरांगना लक्ष्मीबाई स्टेशन होगा नाम। यूपी सरकार ने जारी की है अधिसूचना। गृह मंत्रालय के प्रस्ताव पर यह नाम बदला गया है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर देखिए अब वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन किया गया है नाम, और गृह मंत्रालय के प्रस्ताव के बाद यह नाम बदला है। तो झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। ये बड़ी खबर है। अब वीरांगना लक्ष्मीबाई स्टेशन इसका नाम किया गया है। तो यूपी सरकार ने इसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी है, और वहीं गृह मंत्रालय के प्रस्ताव के बाद ये नाम सरकार की ओर से बदला गया है। तो वीरांगना लक्ष्मीबाई के नाम से अब जाना जाएगा झांसी रेलवे स्टेशन। ये बड़ी खबर आपके सामने। और कल देर रात ये नाम बदला गया, ये बदलाव किया गया, और यूपी सरकार की ओर से अधिसूचना जारी हुई है। और आपको हम अधिसूचना की कॉपी दिखा भी रहे हैं, आपकी टीवी स्क्रीन पर है। यहाँ पर देखिए यूपी सरकार ने जारी की अधिसूचना, और गृह मंत्रालय के प्रस्ताव के बाद ही बदलाव हुआ है स्टेशन के नाम में। झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है, जो कि अब वीरांगना लक्ष्मीबाई स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। और इसी के साथ अभी के लिए खबर